पूरी चॉइस में कतना पूरे बमा के भाई गौरी पूरा साथ भाई क्या कर लो भाई गरीब हूं कैसे करवे सूरी चार चक्का के गए मन कहाँ का हालात होगा मन की मेरा सब कुछ तेरा मोर घाम अच्छा थे बे पोछ यहाँ उतर करिया थे कथे पेड़ लगी रही सर ट्री का पोस्टमार्टम किया जा रहा है यहाँ पे पेड़ लगी रही पेड़ लगी रही वो साइड से काला थे भी नहीं जाओ मैं ये स्कूटी बना हूँ देख घाम अच्छा तो घाम खराब है गिरा ही गवा पेड़ तोड़ देखी टूरी की तो हमारा वीडियो बना देखिए तो अपना मोबाइल खोली तो मतलब लगा हिल नहीं जाने हमला जे मिल जाए भाई हथियार मत बल जगह हथियार है जगह औका मेरा नहीं चला बीस लेकिन वो सारा है गलत से लेकिन बताई नहीं जगह